हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में ये टर्नर ट्रेड से संबंधित है। इसमें जो है व्यवसाय टर्नर के प्रैक्टिकल से संबंधित वीडियो के बारे में बताया जाएगा। इसमें आप देख पा रहे होंगे ये प्लेन टर्निंग किया जा रहा है। प्लेन टर्निंग कैसे किया जा रहा है, क्या क्या इसमें प्रक्रिया अपनाई जा रही है, इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। तो पूरी वीडियो देखिए जिससे आपको पता चले कि इस वीडियो के माध्यम से आप कौन कौन से ऑपरेशन कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।